हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापूजी टेक्नो। तो सो गाइस, आज हम बात करेंगे पोको C61 के बारे में। और देन दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करेंगे लॉकिंग डिवाइस साउंड प्रॉब्लम। देन दोस्तों, आप अपने फ़ोन को लॉक करते हैं और आपको पावर बटन को जैसे ही टैप करते हैं और आपको एक साउंड आता है, तो उस साउंड को बंद कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो पे बने रहिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो बिना देरी किए चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन कर लेते हैं। देन यहाँ ऑप्शन आता है साउंड वाइब्रेशन, टैप करेंगे। देन थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ एडिशनल सेटिंग ऑप्शन होगा, इसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद हमारे पास कुछ ऑप्शन हो जाते हैं। तो देन बात करेंगे प्ले साउंड वर्किंग लॉकिंग डिवाइस, ऑप्शन हो रहा है तीसरा। तो देन इसे हमें ऑफ कर देना है। देन ऑफ करने के बाद आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली लॉकिंग साउंड बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में लॉकिंग डिवाइस साउंड बंद कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।